Good morning, children. So we already started our chapter 6, legislature, and most of the part we discussed thoroughly. And I hope that you all understand everything related to these topics and related to this chapter. So in previous class, we already discussed about the instruments of parliament. What do you mean by this? That instruments of parliament is the tools through which the parliament can keep control on education. And it's very necessary, you everybody know, that because DMD talk about the representative government democracy, where these people, these members of the parliament, the civil servants, this is their duty to work for the welfare of the people. That's why we elected them. So that it's very necessary that there should be a agency. There should be an organization and institution who make ensure the accountability of these executives. So, for the insurety, to make insurety of these executives to be accountable towards the people, some instruments are used by the parliament, and today we will discuss that. We already discussed two instruments of all that, but once again we will conceptualize and continuation four instruments are there, we will discuss. The first is the deliberation and discussion. Just take it very easy. The topic is the deliberation and discussion. I am just also discussing things with you. Whenever the new things are there, we start the discussion on that topic. But one thing is there that I am only here and you are there. So in this way, there's a group of people, they join together and they start to discuss on any topic, any issue, any day. This is a discussion, and it's very necessary also, because if we want to see that it's in favor of the people, it is not in favor of the people, it is good for us, it is not. So it's very necessary that there should be a discussion and debate should be also. So that's why here the instruments of parliament is deliberation and discussion. Here the whenever the government who bhi apne government jo hai bill ko introduce karti hai. तो सबसे पहले क्या होता है कि गवर्नमेंट जो है इट जस्ट कीप्स इट साइड फेवर कि वो पॉलिसी क्यों इंट्रोड्यूस करी, वो बिल क्यों लेकर आई. तो सबसे पहले जो डिस्कशन होता है ऑन द सब्जेक्ट ऑफ द बिल कि वो बिल क्या है, किसके लिए है. दिस इज द वन थिंग कि हम बहुत सारे ऐसे बिल्स हैं जो कि पार्लियामेंट में लाए जाते हैं फॉर द स्पेशली डे टू डे, सम आर वेरी स्पेशल बिल्स ऑल्सो. So in this, we see that different bills or these are introduced, and in this way there is a intensive discussion and debate is there. So this is the part of the parliament. This is the one thing. One thing is that what is that discussion is very necessary. But on the other hand, what is the other hand is that if we want to ensure the accountability of this executive, this discussion is very necessary. आपने मैंने कोई बिल सामने रखा और आपने कहा कि ठीक है. अब उस बिल में हो सकता है कि मैंने केवल अपने ग्रुप ऑफ पीपल के बारे में, अपने कम्युनिटी के बारे में, सिर्फ उनके बारे में सोच के उस बिल को मैंने रखा और आप लोगों ने पास कर दिया बिना उसकी छानबीन किए, बिना उसकी इन्वेस्टिगेशन किए. तो क्या ये सही था? नहीं था. दैट्स व्हाई इट्स वेरी नेसेसरी कि यहाँ पर कहते हैं चीज को अच्छे से थोक बजा के उछल पिछल करके, वो चीज जब तक नहीं होगी तब तक इसका बेस्ट आउटकम नहीं आएगा. तो यहाँ वो तरीके बताए हैं कि किस तरह से नॉट ओनली ऑन द स्पेशल इश्यूज, सम जनरल इश्यूज आल्सो देयर. व्हेनेवर इट इंट्रोड्यूस दैट इन द फॉर्म ऑफ अ बिल, इट इज आल्सो देयर एज अ डिबेट एंड डिस्कशन. एंड नॉट ओनली ऑफ दिस, सम इंस्ट्रूमेंट्स लाइक द मेजर्स आर there are some action which are taken by the legislature to control over the executive. In this the one is the question mark. It is especially in daily procedure. This question R is in whenever there is a session of parliament, the question R is there. So इसमें क्या होता है कि the members of the parliament they raise the special issues, and it's very necessary that the concerning minister is accountable towards these issues. And he should be responsive to all these issues. अगर कोई question किया जा रहा है इससे related, तो ये duty बनती है उस minister की कि वो उसका
सेटिस्फेक्ट्री जवाब दे, और अगर नहीं दे पाता तो उसको टाइम दिया जाता है कि वो उसके ऊपर और एक्सप्लोर करे, और उसको मतलब वो पूरी तरह से लोगों के वेलफेयर के लिए है, डाउन ट्रेडन पीपल के लिए, वीक सेक्शन के लिए, उस चीज को प्रूव करना होगा। मैंने पहले भी आपको एक चीज समझाई थी कि जो डिफरेंट कोई भी इश्यूज आता है या कोई भी बिल को पास कराना होता है, कोई ड्राफ्ट को पास कराना होता है, तो उसको पहले प्रूव करना होता है कि ऑन द बेसिस ऑफ द पब्लिक प्रूव इज वेरी नेसेसरी, पब्लिकली इट शुड बी प्रूव कि आप जो भी बिल लाए हैं, जो भी ड्राफ्ट लेके आए हैं, वो पीपल के वेलफेयर के लिए है, ये प्रूव होगा तभी उसको क्या किया जाएगा, एक्सेप्ट किया जाएगा। तो क्वेश्चन आर इज इन वन ऑफ दैट। सेकेंड इज देयर इज जीरो आर, जीरो आर इज देयर कि जहां पर मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो है किसी भी जो इम्पोर्टेंट उनको इशू लगता है फॉर द कंसर्निंग ऑफ द पीपल, दे स्टार्ट क्वेश्चनिंग, उनसे मिनिस्टर से क्वेश्चन करने लगते हैं, और अचानक से विदाउट एनी गिविंग द इंफॉर्मेशन वो क्वेश्चन पूछते हैं। एंड अब यहाँ पर एक चीज ये है कि क्वेश्चन पूछते हैं लेकिन ministers, they are, it is not mandatory for them to give answers. वो उनका जरूरी नहीं कि जवाब दें, mostly देना भी होता है, नहीं तो क्या होगा कि उनको faulty समझा जाएगा, तो वो अपने साइड को रखने के लिए क्या करते हैं, उनका जवाब भी देते हैं। mostly these are the ways, somewhere another way the adjournment motion is there, कि जहाँ पर सभा को थोड़ी देर के लिए adjourn कर दिया जाता है, ठीक है, और कुछ और भी तरीके हैं जिससे कि लेजिस्लेचर के एग्जीक्यूटिव पर कंट्रोल करती है। मोस्ट ऑफ द मेंबर्स दे आर मोस्टली इंटरेस्टेड इन दिस क्वेश्चन आर, क्योंकि इसमें मिनिस्टर को जवाब देना ही होता है, और स्पेशली कुछ पब्लिक इश्यूज होते हैं जिनसे रिलेटेड होता है, इसलिए इस क्वेश्चन आर के अंदर ज्यादा से ज्यादा लोग पार्टिसिपेट करते हैं, मेंबर्स पार्टिसिपेट करते हैं, जो गवर्नमेंट रूलिंग गवर्नमेंट होती है concerning all these ministers, all cabinet ministers, their portfolio related to those issues, they are answerable towards the these members of parliament. So इसमें ज्यादा होता है क्योंकि उन्हें जवाब देना होता है, इस वजह से ज्यादा जो है क्वेश्चन आर पर फोकस किया गया। इसके अलावा अगर हम कोई पार्लियामेंट की प्रोसीड्यूर देखें, तो प्रोसीड्यूर देखेंगे तो एक छोटी सी बात है, अगर मैं आज सभी बच्चों को अपने साथ यहाँ बैठा के कोई भी ऐसा जिसको कहते हैं ना कि टॉपिक जो हमारी पॉलिटिक्स से रिलेटेड है उसको लेके तो डिबेट डिस्कशन स्टार्ट होगा, और समटाइम वी कैन सी दैट की आवाज बड़ी तेज हो गई है, कुछ इस तरह की चीजें देखते हैं, दिस इज वेरी कॉमन फिनोमेना। हाँ, और नॉट ओनली ऑल दीज के हम जनरली भी ये सारी चीजें देखते हैं, तो दैट्स व्हाई व्हेनेवर द प्रोसीड्यूर इज देयर कि पूरा पार्लियामेंट जो हाउसेज जो होता है वो इन इश्यूज को लेके कई बार क्या होता है पूरा हिस्से जब हो जाता है, तो उसके अंदर क्या होता है कि दे स्टार्ट टू डेमोन्स्ट्रेशन। यहाँ पर आप अगर आप देखें, अगर पार्लियामेंट से अगर आपने देखा होगा तो इनकी फीस इस तरह से जो है हाफ सर्कल में होती है, ठीक है, और वो क्या करते हैं उस समय जब वो इश्यूज से रिलेटेड बहुत ज्यादा डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, शोर होता है बहुत ज्यादा, समटाइम दे गाइडेड एट द सेंटर, सेंटर पे आ जाते हैं कई बार, ठीक है, वो स्टार्ट हो जाते हैं, कई बार बहुत जोर जोर से टेबल को बजाने लगते हैं, कई बार वॉकआउट कर देते हैं, तो ये इस तरह के जो है सीन देखने को मिलते हैं इन हाउसेज में जब भी इस तरह का कोई पॉलिसी रिलेटेड कोई बिल आता है, स्पेशली दैट इज प्रेजेंट बाय द रूलिंग गवर्नमेंट, क्योंकि ऑपोनेंट पार्टी का तो काम ही यही है कि इसको उसको अपोज करना है, और वो जरूरी भी है, अगर वो ऐसे ही वो पास हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि जो है वो पूरी तरह से इंश्योर है कि उन्होंने जो भी बिल लेकर आए हैं दिस इज गुड फॉर ऑल पीपल, बट इट्स वेरी नेसेसरी कि क्यों कैसे क्या, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि उसके साथ वाई व्हाट किस तरह से होगा, क्या होगा, इफेक्ट क्या होंगे, नहीं होंगे, स्पेशली रिलेटेड टू द पीपल। हम जब वेलफेयर पॉलिसीज की बात करते हैं, जैसे गवर्नमेंट अगर कुछ, हमने कहा कि फार्मर्स के अकाउंट में इतना पैसा आएगा, तो आप बताइए कि क्या ये चीजें बहुत इजीली पास हो जाती हैं, नहीं होती, इसका रीजन है कि ये कॉमन पीपल से रिलेटेड है, और सबसे बड़ी बात एक इंटरनल चीज और बताती है, सरकार गवर्नमेंट जो है लोगों से ही बनती है, वी इलेक्ट गवर्नमेंट, वी फॉर्म गवर्नमेंट, एंड गवर्नमेंट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द पीपल, इट इज द ड्यूटी ऑफ द गवर्नमेंट दैट ऑल द प्रोग्राम एंड पॉलिसीज इट शुड बी फॉर्मुलेट फॉर द ओनली ओनली वेलफेयर ऑफ द पीपल,
And opponent party, they criticize the policies because of the one important major reason is also the see the behind the curtain जो हमें दिखाई नहीं दे रही वो चीज बताती है. बिकॉज जो 5 साल के लिए गवर्नमेंट आई है और जो ओपोनेंट पार्टी है, क्या वो नहीं चाहेगी कि नेक्स्ट 5 ईयर्स के लिए फोर्थकमिंग जब इलेक्शन है तो हम लोग आए? तो दैट्स वाई कि वो जो भी इश्यूज रेज करते हैं, जो भी चीजें कर रहे हैं, दिस इज ओनली नॉट फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल जस्ट फॉर ऑल्सो मेकिंग द वोट बैंक फॉर द फोर्थकमिंग इलेक्शन. तो ये एक रीजन भी है इसका, बहुत बड़ा कारण है. अदरवाइज क्या होता कि अगर वो कंसर्निंग ज्यादा नहीं होते, क्योंकि उन्हें पता है ये जो पूरा का पूरा एटमोसफियर है, ये पूरा का पूरा कोस्ट का एटमोसफियर है, और कोस्ट को अगर लेना है तो ये चीजें उनके पास रखी दी है. तो ये डेलीबरेशन का हमने तरीका देखा कि किस तरह से डिस्कशन होता है, डेलीबरेशन होता है, और ओवरऑल जो उनका मोटो जो होता है, व्हाट इज द मोटो ऑफ द ओपोनेंट पार्टी, तो क्रिटिसाइज द गवर्नमेंट पहली चीज ये. And these opponent parties sometimes they also just give the ideas, also just they show the problems of their constituencies also. There is opponent party, they are related to some constituencies, और उनकी क्या problems है वो सारी चीजें भी कहाँ होंगी, वो भी discussion होता है, debate होता है, parliament में होता है. In this way the all the motto of all the things are there कि ये जो techniques हैं, जो हमने zero R की बात करी, हमने जो है अजेंडा मोशन की बात करी, क्वेश्चन आर की बात करी, इन सबके पीछे टेक्निक, दीज आर द टेक्निक, व्हाट इज द टेक्निक टू टेक द एसेंस ऑफ द गवर्नमेंट टू डिफरेंट पॉलिसी, कि गवर्नमेंट की सहमति बने, उनका एसेंस बने, इसके लिए वो गवर्नमेंट को क्या करते हैं, डेलीबरेशन, उनको बातों में, क्वेश्चन में, डिस्कशन में, इन सब में उलझाने की कोशिश करते हैं. और उसी जरूरी भी है, I always say that this is also very necessary for the best outcome. Clear? So, ये first चीज हमने discuss करी. Next is approval and ratification of laws. चलिए. Yeah, everybody know that how these laws are passed. हमने वो process देखा. First of all, कि bill को लाया जाता है और वो सारा एक process मैंने आपको 3-4 बार समझाया. तो अगर laws बनानी है, तो सबसे जरूरी क्या है? लॉज का पास होना, यानी बिल का बोथ हाउसेस से पास होना जरूरी है. ठीक है, अब इसमें लेजिस्लेचर कैसे कंट्रोल करती है? लेजिस्लेचर कीप कंट्रोल ऑन हाउ दैट इट कैन समटाइम्स अप्रूव द रिफ्यूज द बिल. अब मुझे बताइए कि क्या वो अप्रूव और रिफ्यूज कर सकती है? कर सकती है. बट एक और मैं आपको चीज सामने बता रही हूँ कि अगर मेजोरिटी है, चलिए आज जो करंट में जो हमारी गवर्नमेंट की क्या मेजोरिटी है वो थोड़ा सा मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी इस चीज को, इससे आपको और क्लियर हो जाएगा. कहना यह चाहता है कि बोथ हाउस एसेंट इज वेरी नेसेसरी. दोनों हाउसेस से जब तक एसेंट नहीं होगा कोई भी बिल पास होकर लॉ नहीं बनता, ये हमने प्रोसेस में देख लिया. सारी कंडीशन देखी कि एक हाउस पास करता है दूसरा नहीं करता है, वो सारी हमने सिचुएशन देखी, प्रेजिडेंट क्या कर सकता है उस चीज में, हमने सबकी पावर्स को डिस्कस. अब यहाँ पर क्या इज देयर एनी रियलिटी टू कीप द कंट्रोल बाय द लेजिस्लेचर ऑन एग्जीक्यूटिव, दिस इज द क्वेश्चन. व्हाट इज द रियलिटी इन इट? लेजिस्लेचर कैन कीप कंट्रोल ऑन द एग्जीक्यूटिव फॉर फॉर्मुलेटिंग द लॉज, इट इज ऑल्सो ट्रू, बट इट हैज सम लिमिटेशन. हाउ? इट कैन रिफ्यूज एंड अप्रूव, इट इज ऑल्सो ट्रू. But what is the limitation is that we everybody know the parties whose majority is in Lok Sabha, there is no problem of passing any bill. कोई दिक्कत नहीं आती इसको पास कराने में. But on the other hand, just keep in mind it is also very necessary that the bill should also be passed by the Rajya Sabha to the majority. ये जरूरी है. तो ऐसे सिचुएशन में अगर दोनों हाउसेस में हो जाता है तब तो कोई रोक ही नहीं सकता. तो लेजिस्लेचर का रोल क्या रहता है? लिमिटेड रहता है. लेकिन जहां पर लोकसभा में मेजोरिटी है लेकिन राज्यसभा में नहीं है तो वहां बिल को पास होने में मुश्किल है. तो इसी तरह से इंडिया में कुछ इंस्टांसेस जो है इन्होंने डिस्कस किए थे कि यहाँ पर इंडिया में ऐसे कई इंस्टांसेस जो है जब कोएलिशन गवर्नमेंट बनी, तो हमने कोएलिशन गवर्नमेंट का तो देखा ही था कि कई बार जो है सपोर्ट नहीं रहता तो वो डिसॉल्व हो जाती है, नॉट ओनली लोकसभा
अगर राज्यसभा लोकसभा में बिल पास हो गया तो राज्यसभा में नहीं हुआ, इस तरह के कई हमने चीजें देखी। दिस इज द वे ऑल्सो दैट द लेजिस्लेटर दैट कीप कंट्रोल ऑन द एग्जीक्यूटिव। नाउ आई विल डिस्कस द प्रेजेंट सिचुएशन, प्रेजेंट फिनोमेना ऑफ द गवर्नमेंट। अभी जो बीजेपी गवर्नमेंट है उसका अगर हम देखें मेजोरिटी का क्या है तो उसकी बात करते, क्योंकि हमने देखा कि सिटीजन अमेंडमेंट बिल पास हो गया, 370 जो हमने आर्टिकल की बात की थी वो 3 तलाक वाला बिल, इसका क्या रीजन है कि दोनों हाउसेस में क्या इसकी मेजोरिटी है, उसके ऊपर थोड़ा सा मैं डिस्कस करूंगी। कि लोकसभा में तो मेजोरिटी है, हमें मालूम है कि अभी एट प्रेजेंट 445 सीट है जिसमें 305 मेजोरिटी पार्टी बीजेपी, 305 सीट है विदाउट एनी कोलिशन ऑफ एनी कोलैबोरेशन ऑफ एनी स्मॉल पार्टी। वहीं पर अगर हम राज्यसभा की बात करते हैं तो राज्यसभा में अभी 239 के आसपास शायद इतनी ही सीट है, वहां पर बीजेपी को 82 और 85 इन बिटवीन उसको सीट मिली है। और अगर मेजोरिटी अगर चाहिए तो 120 सीट चाहिए, तो यानी बीजेपी की स्टेट में नहीं है, राज्यसभा में मेजोरिटी नहीं है। विच इज स्पाइट ऑफ दैट कि हम देख रहे थे ये बिल बहुत जल्दी जल्दी पास हो रहे हैं, किसी भी गवर्नमेंट के आने पर ये बिल पास नहीं है, लेकिन ऐसा क्या है कि राज्यसभा में बीजेपी की मेजोरिटी भी नहीं है, उसके बाद भी ऐसा क्यों हो रहा है? तो इसका रीजन ये है कि हमारी जो गवर्नमेंट जो टिकिंग टाइम जो हमारे गवर्नमेंट बीजेपी की बनी है उसके साथ जो हमने रीजनल पार्टीज इन चास्ट टेंथ आपने रीजनल पार्टीज इम्पोर्टेंस पढ़ा होगा, तो दीज रीजनल पार्टीज जो है ये मेजर पार्टीज के साथ क्या करती है, क्योंकि इनकी सीटें जो होती है एक एक दो दो होती है तो इनके तक कोई फायदा होता नहीं है। अगर ये किसी मेजर पार्टी के साथ मिल जाती हैं, सपोर्ट देती हैं, तो इन लोगों को भी जाने से बेहतर। तो AIDMK और इस तरह की बहुत सारी शिवसेना ये पार्टी जो है AIDMK का एक ग्रुप है जिसके 25 हैं सीट और शिवसेना और 3-4 और पार्टी जिनकी 18 सीट है। तो जब भी इस तरह का बिल आता है राज्यसभा में तो ये बीजेपी को सपोर्ट करते हैं ये रीजनल पार्टी, क्योंकि इनमें इनका भी बेनिफिट। कई बार आपने देखा होगा कि सपोर्ट पैसी शिवसेना और बीजेपी का तो हमेशा सही रहता है, तो वो कई बार अपोर्ट भी करते हैं। अब जब जब इन्होंने सपोर्ट किया है तो वह 85 के आसपास हम मान रहे हैं कि इसकी सीट है, और उधर से जो है 25 और 18 और सीट उनको मिल जाती है, तो अप्रॉक्स वो मेजोरिटी हो जाती है उनकी, तो वो बिल पास हो जाता है। तो ये एक सीनेरियो है जिसमें हमने देखा कि लेजिस्लेशन जो है वो किस हद तक एग्जीक्यूटिव पर कंट्रोल है। क्लियर? चलिए, तो हमें कुल मिला के चीज समझ में आया कि बोथ द हाउसेज इज एसेंशियल वेरी नेसेसरी। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं फाइनेंशियल कंट्रोल। ठीक है, अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या है कि अगर हम अपनी एग्जीक्यूटिव की बात करें, जिसका हमने लोकसभा और राज्यसभा के पावर्स को हमने डिस्कस किया था, जिसमें हमने फाइनेंशियल का ये था कि फाइनेंशियल बिल इज रिलेटेड टू द इट इज अ मनी बिल, जो बजट की हम बात कर रहे हैं। गवर्नमेंट को जितने भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं अगर उसको यूज करना है तो किसका प्रूफ लेना पड़ेगा? पार्लियामेंट का लेना पड़ेगा। सीधी सी बात, द फाइनेंशियल रिसोर्सेज मीन इन अ कंट्री देयर द सम रिसोर्सेज आर लाइक कि हम टैक्सेस कहाँ लगा सकते हैं, लैंड टैक्स कहाँ से आएगा, उनकी अर्निंग कहाँ से होगी, कंसोलिडेटेड फंड कैसे होगा, ये रिसोर्सेज जो है हाउ दे विल यूज द गवर्नमेंट विल यूज दिस इज डिसाइडेड बाय द लेजिस्लेचर। एंड दिस लेजिस्लेचर हाउ इट कीप्स कंट्रोल टू द इट कीप्स कंट्रोल व्हेनेवर द बिल इज लाइक दिस मनी बिल इज प्रोड्यूस्ड इन लोकसभा देयर इज वंस अगेन हीटेड डेलिबरेशन एंड डिस्कशन। ठीक है, आपको पता है कि बजट के अंदर प्राइजेस रिलेटेड पब्लिक जो कमोडिटीज है ना, जो इंडियन कमोडिटीज को हम मॉर्निंग टू इवनिंग यूज करते हैं, ये पुअर पीपल जो है दैट इज बिलोंगिंग टू पुअर सेक्शन, इसकी भी रिक्वायरमेंट है, तो उसका प्राइजेस क्या रखा गया है वो, प्लस पॉलिसीज क्या है फॉर जस्ट टू इंक्रीज द कंसोलिडेटेड फंड और रिड्यूसेस इन दिस फंड, ये सारी चीजें जो है बहुत डेलिबरेटली जो है एकदम से पास हुए। There is a proper procedure is there, and वो procedure का है क्या है कि legislature है, members of the parliament है, they ask the question, sometimes they inquire the government
किस तरह से वो प्राइजेस जो है वो इस तरह के उन्होंने प्राइजेस रखे हैं, उन कम्युनिटीज के रखे हैं, तो इस तरह के जो क्वेश्चन हैं उनको कुछ हद तक एग्जीक्यूटिव को अकाउंटेबल बनाते हैं कि हमें किस तरह से काम करना है, हाउ टू फॉर्मुलेट द मनी बिल फॉर द कंट्री, स्पेशली जस्ट टू कीप इन द माइंड कि ब्राउन प्रोडन से लेके रिच पर्सन तक हाइएस्ट जो है जिसको कहते हैं वेल ऑफ सेक्शन जो पीपल है उन सबका ध्यान रखते हुए बनाया जाता है। अब अगर हम ये कहें कि मनी बिल अगर इनका दैट इज फॉर्मुलेटेड बाय एग्जीक्यूटिव इन द सेंस कि मिनिस्टर्स हैं, सिविल सर्वेंट्स हैं, जिसको हमने देखा था कि सिविल सर्वेंट्स का रोल क्या है, इन दैट की ओवरऑल एग्जीक्यूटिव का जो क्वेश्चनिंग करना है दे एक्सरसाइज दिस कंट्रोल थ्रू डिस्कशन एंड दे ऑल्सो आस्क द रीजन फॉर एक्सपेंसिस। मैंने क्या कहा, एक सिंगल पेनी भी यूज नहीं कर सकती एग्जीक्यूटिव जब तक लेजिस्लेटर से उसका पार्लियामेंट से अप्रूवल नहीं है, सिंगल पेनी ना निकाल सकती है ना उसके अंदर उसको डिपॉजिट कर सकती है। ऐसी कंडीशन में पूरी तरह से अगर हम देखा जाए तो लेजिस्लेटर का उस पर कंट्रोल होता है। लेकिन ये चीज एक अलग है कि बिकॉज मेजोरिटी ऑफ द पार्टी इन द लोकसभा दैट मनी बिल इज पास हो जाता है मोस्टली, और राज्यसभा की पास तो वैसे ही पता आपको मिलेगा। इन दिस कंडीशन की एटलीस्ट जो है एग्जीक्यूटिव इतनी अकाउंटेबल होती है क्योंकि लेजिस्लेटर जो है उससे रिलेटेड कई तरह के क्वेश्चनिंग करता है फॉर द एक्सपेंसिस ऑफ दिस मनी कि किस तरह से किया, प्लस इंक्वायरी की जाती है, हु इंक्वायर्ड, लेजिस्लेटर इंक्वायर्ड, दैट इज ऑन द बेसिस दैट इज गिवन बाय द रिपोर्ट ऑफ कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल एंड ऑल्सो द अकाउंट कमिटी। डिफरेंट कमिटी हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। ये पूरी इंक्वायरी जो है इनसे वो सारा बेस लेते हैं कि भाई सरकार जो है वो बजट जो बनाया है गवर्नमेंट ने ऑन व्हाट बेसिस, क्या एक्सपेंडिचर है, क्या उसकी जो है अर्निंग्स होगी, कहाँ कहाँ से आएगी, ये सारी चीजों को बहुत थॉरली डिस्कस किया जाता है, इंक्वायर किया जाता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है स्पेशली इंक्वायर स्पेशली कंसर्न टू द पॉलिसीज एंड प्राइजेस। प्राइजेस मैंने अभी बताया आपको कि कितना कॉमोडिटीज से क्या होगा, कैसे होगा, वो सारी प्राइजेस के ऊपर उसको डिस्कस किया जाता है। तो ओवरऑल हमने ये देखा कि जो लेजिस्लेटर है इट कीप कंट्रोल ऑन एग्जीक्यूटिव ऑन सम एक्सटेंट, बट समटाइम वी सी बिकॉज ऑफ द मेजोरिटी पार्टी, बिकॉज ऑफ द मेजोरिटी इन द लोकसभा, दिस लाइक द पासिंग ऑफ द बिल दे इंजॉय especially in the money bill because Rajya Sabha has very limited power in this, but we think that these executives are answerable, accountable towards the people, so we hope that they should be very honest in formulating all the these policies and keeping in the mind all section of the people. Then the fourth is the no confidence motion. I think that it is the most important and weapon for the legislature to control over the government, ruling government. What is the no confidence motion? It is, इसको हिंदी में कहते हैं अविश्वास प्रस्ताव, ठीक है। आज बीजेपी गवर्नमेंट है, अगर अभी जो इलेक्शन 2019 के इलेक्शन से जस्ट पहले नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो आया था लोकसभा, तो उस समय वो क्या है मोशन जो लाया गया वो फेल हो गया। ऐसी कंडीशन के अंदर अगर वो फेल हो जाता है तो गवर्नमेंट क्या है वो अपना काम करती रहती है, और अगर वो पास हो जाता है तो एट दैट सिचुएशन गवर्नमेंट को अपनी सीट वेकेट करनी पड़ती है, जो मिनिस्टर्स हैं उनको भी अपनी सीट वेकेट करनी पड़ती है। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन का अगर हम लेजिस्लेचर में देखें कि हाउ इट कीप्स कंट्रोल, तो नो कॉन्फिडेंस मोशन में लेजिस्लेचर का अगर यहाँ तक हम एक बात कह सकते हैं कि इट कीप्स कंट्रोल ऑन द गवर्नमेंट ऑन द एग्जीक्यूटिव टू लाइक द मीन्स वी ऑलरेडी डिस्कस, बट वट इज द रियालिटी इज देयर नाउ वंस अगेन वट इज द रियालिटी इन दिस, बिकॉज द रूलिंग गवर्नमेंट हैज द मेजोरिटी इन अ हाउस, सो इट जस्ट वी कैन फैसिनेटेड आइडिया फॉर द लेजिस्लेचर टू पास द नो कॉन्फिडेंस मोशन एंड टू जस्ट टू द गवर्नमेंट कैन बी नो वर्क फॉर द next year, coming year, at that situation, we can say कि जो legislature की power है, it is very limited in that. लेकिन दूसरा हम और चीज का देख सकते हैं इसमें
On the other hand, once again we have the idea about the coalition government, जैसे एनडीए यूपीए का हमने पढ़ा था, कोएलिशन गवर्नमेंट इन द सेंस कि जहां पर एक गवर्नमेंट को पूरी पावर्स नहीं मिलती, मतलब मेजोरिटी नहीं मिलती, एट दैट सिचुएशन क्या होता है कि जो रीजनल पार्टीज है, स्मॉल पार्टीज है, उनके साथ कोएलिशन करके गवर्नमेंट बनाती है। अब आपको मालूम है कि ऐसी गवर्नमेंट में सभी मेंबर्स का क्या रखना पड़ता है, ध्यान रखना पड़ता है, उनके आइडियाज हैं, उनके थॉट्स हैं, उन सबको क्या करना पड़ता है, अकोमोडेशन देना पड़ता है। और अगर कहीं पर भी मना कर दिया, कहीं पर भी उस चीज को कर दिया, तो क्या सिचुएशन होगी, वो सरकार गिर जाती है। तो इट हैपन्स इन इंडिया मेनी टाइम्स, बहुत बार ऐसा हुआ है कि जहाँ पर कोएलिशन गवर्नमेंट बनी है उस समय ये लोकसभा में नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया है और जो है उनकी सरकार गिर गई है। तो यहाँ पर लेजिस्लेचर की पावर्स हैं, लेकिन लेजिस्लेचर की पावर कहाँ है, देयर इज अ कंडीशन कि अगर मेजोरिटी नहीं है इन सिचुएशन में ही ऐसा हो सकता है, अदरवाइज क्या होगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्योंकि हमारे इंडिया का जो सिस्टम है, हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रिंसिपल्स हैं, वो क्या कहते हैं, वोटिंग सिस्टम पे मेजोरिटी, जहाँ पर मेजोरिटी है वो चीज वहाँ पर इसको एक्सेप्ट कर ली जाती है मोस्टली। कई बार इन चीजों के पीछे भी कई ड्रॉबैक भी नजर आते हैं कि क्या एक मेजोरिटी बेस पे जो डिसीजन लिया गया क्या वो सही है। तो फिर हमारी बात यहीं पर आती है, क्योंकि मेजोरिटी क्यों है, क्योंकि लोगों ने चुना है, पीपल ने उनसे फेथ किया है, इसलिए तो मेजोरिटी में आई है। जब पीपल का फेथ है तो एक बार जो मेजोरिटी में आई है तो उनको सारी अथॉरिटी दी जाती है। दिस इज द सिस्टम इन इंडिया के, जहाँ पर इनके जो लेजिस्लेटर जो है इन टूल्स के थ्रू जो है एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करती है, बट देर आर लिमिटेशन ऑल्सो, not absolute control and executive, because executive also enjoy the power thing because of their majority in Lok Sabha as well as in Rajya Sabha sometimes. लेकिन क्या अभी जो सिचुएशन बताई करंट में उसके लिए आपको समझ में आ गया होगा। तो आज हमने ये टॉपिक कंप्लीट कर लिया, इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ पार्लियामेंट्री कंट्रोल। ठीक है, अब जो नेक्स्ट टॉपिक है वो टॉपिक है आपका, व्हाई डू द कमिटीज ऑफ पार्लियामेंट, व्हाट डू द कमिटीज ऑफ पार्लियामेंट, चलिए इसकी बात। कमेटी आप लोगों ने सुना होगा कि मैंने जब कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाई कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन रिलेटेड जितने से रिलेटेड जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क थे, तो क्या किया गया कि डिफरेंट सब्जेक्ट को डिफरेंट मेंबर्स में डिवाइड कर दिया, डिफरेंट कमिटीज बना दी गई। दीज डिफरेंट कमिटीज दे वर्क फ्रॉम पर्टिकुलर सब्जेक्ट एंड दे अकॉर्डिंग टू देम they just give their suggestions to the authority, sometimes some advices, some changes were given by them. So these committees, they particularly work for the particular subject. जैसे बार बार मैं आपको बताती हूँ ड्राफ्टिंग कमिटी का, जिनको क्या डॉक्टर बी आर अम्बेडकर को क्या टास्क दिया गया, फॉर ड्राफ्ट, फॉर मेकिंग अ ड्राफ्ट, ड्राफ्ट तैयार करना फॉर वॉट, फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन। इस तरह से हमने देखा कि डिफरेंट माइनॉरिटीज कमिटी, स्टेट एंड सेंट्रल इलेक्शन कमिटी, ये कमिटी। अभी एट प्रेजेंट क्या कमिटीज कितनी है, पहले मैं प्रेजेंट की बात कर लेती हूँ। ठीक है, 24 कमिटीज हैं एट प्रेजेंट, और ये जो कमिटीज है डिफरेंट सब्जेक्ट रिलेटेड है, जैसे फिनेंसिस है, बिल है, जनरल इश्यूज है, कोई स्पेशल बिल है, बहुत सारे ऐसे जैसे माइनॉरिटी पीपल के रिजर्वेशन से रिलेटेड डिफरेंट कमिटीज दे आर वर्किंग फॉर ऑन डिफरेंट सब्जेक्ट इन ऑल ओवर द कंट्री। अब इसमें जो मेंबर्स हैं, दीज आर द ईच कॉन्स्टिट्यूएंट, ईच जो कमिटी है उसमें 31 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से राज्यसभा और लोकसभा दोनों के मेंबर होते हैं। लोकसभा के मेंबर ज्यादा होते हैं और राज्यसभा के मेंबर कम होते हैं, जैसे लोकसभा के 21 और राज्यसभा के 10। अब इन दोनों कमिटीज के मेंबर्स जो है दे आर नॉमिनेटेड, ये नॉमिनेटेड होते हैं किसके थ्रू होते हैं, लोकसभा में तो आपको मालूम है स्पीकर, और राज्यसभा में कौन होता है, चेयरमैन। ये इनको नॉमिनेट करते हैं फॉर डिफरेंट कमिटीज,
और ये लोकसभा राज्यसभा के मेंबर ही होते हैं। ठीक है, अब चलें आगे बात करते हैं। देखिए वैसे तो अगर हम बात करें कि डिफरेंट रिलेटेड इश्यूज हैं हमारे इंडिया में, पब्लिक रिलेटेड है, कुछ मनी रिलेटेड, फाइनेंशियल है, तो काम किसका है? काम तो है पार्लियामेंट का। इन इश्यूज के ऊपर डिस्कशन करना, डिबेट करना, इन्वेस्टिगेशन करना, फिर उस ड्राफ्ट को बनाना, फिर उसको पास कराना, सारा काम पार्लियामेंट। बट हम लोग क्या देखते हैं कि डिफरेंट कमिटीज का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है, वेरी वाइटल रोल। और ये वाइटल रोल जो है आफ्टर इंडिपेंडेंस से हम देखते आ रहे हैं कि जब इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बना तब से हमें समझ में आया कि एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट रिलेटेड कमिटी बना दी गई है, उस कमिटी की जो भी रिकमेंडेशन आती हैं दीज आर मोस्टली एक्सेप्टेड बाय द पार्लियामेंट। डिफरेंट कमिटीज, अगर आप पंचायती राज सिस्टम पढ़ेंगे तो बलवंत राय मेहता समिति कमिटी के बारे में पढ़ेंगे, बहुत सारी आप पॉलिटिकल साइंस में प्लस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में डिफरेंट कमिटीज के बारे में पढ़ सकते हैं कि ये जो पंचायती राज सिस्टम में 73rd 74th अमेंडमेंट हुआ इससे रिलेटेड जो है बलवंत राय है और दूसरे और भी उनके नाम से ही है वो कमिटीज जिन्होंने डिफरेंट इसकी रिकमेंडेशन दी। और आज आप देखिए कि हमारा थर्ड टायर ऑफ गवर्नमेंट है बिकॉज ऑफ ऑल दी रिकमेंडेशन दैट वाज गिवन बाय दी कमिटी। सो इन दिस वे वी कम टू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ दीज कमिटी। ठीक है, अब स्कूल की भी कमिटी होती है, हर चीज जगह की कमिटी होती है, हॉस्पिटल की भी होती है। अब हॉस्पिटल में आपको मालूम है आए दिन कितने सारे केसेज होते हैं पेशेंट्स और डॉक्टर्स को लेकर, तो वहाँ पर भी ये कमिटी बना दी जाती है फॉर इन्वेस्टिगेशन। ठीक है, ऑन द सारे इन्वेस्टिगेशन क्या होते हैं जिसमें भी वहाँ पर उनको जो जो सोर्सेज मिलते हैं उसके थ्रू करके वो अपनी रिकमेंडेशन आगे दे। अब मानना ना मानना उनके हाथ में, यहाँ पर हम पार्लियामेंट की कमिटीज की बात कर रहे हैं, हमने इंडिया की कमिटीज की बात करी, रोल कितना इम्पोर्टेंट पार्लियामेंट का। लेकिन हम देखते हैं कि पार्लियामेंट के पास और इतने ज्यादा इश्यूज होते हैं और पार्लियामेंट का एक पर्टिकुलर टाइम होता है फॉर देयर सेशन, जो उनका जब पार्लियामेंट सेशन में होता है तभी ये चीजें हो सकती है। अदरवाइज क्या होगा कि जो मेंबर्स ऑफ दिस पार्लियामेंट है दे हैव अ इनॉर्मस वर्क टू डू रिलेटेड टू देयर कंसर्निंग देयर पोर्टफोलियो आल्सो। इससे इसके अलावा आपको पता है मीटिंग्स है, कहीं इनोग्रेशन है, कहीं पर कोई इस तरह की चीजें चलती रहती है। सो दीज द रोल ऑफ दिस कमिटीज इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर बिकॉज दीज डिफरेंट सब्जेक्ट्स दैट व्हाई आई एम टॉकिंग विद यू दीज आर गिवन टू डिफरेंट कमिटीज। ठीक है, अब हम बात करते हैं कुछ स्पेशल कमिटीज की बात करते हैं। जैसे हमने एक स्टैंडिंग कमिटी की बात करते हैं 1983 द स्टैंडिंग कमिटी। स्टैंडिंग कमिटी स्पेशली इट इज इन फॉर्मुलेटेड फॉर व्हाट पर्पसेस, फॉर स्पेशली लाइक द मेजर पर्पसेस ऑफ फाइनेंसिस कि कोई इश्यूज हैं उससे रिलेटेड इश्यूज हैं पब्लिक दैट इज की उस मनी बिल के अंदर क्या चीजें होनी चाहिए क्या नहीं, प्राइजेस रिलेटेड हो सकते हैं, कोई भी पब्लिक इशूज जो कि फाइनेंस से रिलेटेड होते हैं वो स्टैंडिंग कमेटी होती है। तो स्टैंडिंग कमेटी क्या करती है, अपने ओवरऑल जो वर्क है इट इज परफॉर्म बाय दीज द मेंबर्स, आई टोल्ड यू द नंबर ऑफ मेंबर्स आर देयर दैट इज 51 मेंबर्स आर देयर। और इंडिया की अभी एक लार्जेस्ट कमेटी है दैट इज इन दैट जिसमें 30 मेंबर्स है। तो इन दिस वी कम टू नो की दीज कमिटीज जो है स्पेशली ये पार्लियामेंट का ही काम कर रही है। लेकिन पार्लियामेंट का काम कैसे कर रही है क्योंकि हमने क्या देखा है रीडिंग्स देखी थी ऑर्डिनरी बिल की रीडिंग जिसमें कमिटी क्या करती है एक एक चीज को इन्वेस्टिगेट करती है, एक एक चीज पे डिस्कशन करती है कि ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, उसके पॉजिटिव नेगेटिव सब एस्पेक्ट पे डिस्कस करती है। फिर तो उसके अगर चेंजेस करने होते हैं वो अमेंडमेंट भी देती है कि इसमें अमेंडमेंट चेंज आना चाहिए, फिर ये जो चीज है वो रिकॉर्ड स्टेटस पे जाती है। तो इस तरह से हमने देखा कि कमिटीज जो है डिफरेंट वर्क करती है, जिसमें हमने एक स्टैंडिंग कमिटी की बात की जिसमें स्टैंडिंग कमिटी जो है स्पेशली दैट सुपरवाइज द वर्क ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट एंड बजट एक्सपेंडिचर बिल्स एंड कम अप इन द हाउस। ठीक है, इसके अलावा जॉइंट पार्लियामेंट कमिटीज भी है जो कि स्पेशल मैटर्स देखती है, जनरल बिल्स देखती है, इसके अलावा कोई फाइनेंशियल से रिलेटेड कोई इररेगुलरिटीज हो जाती है, कोई करप्शन रिलेटेड हो जाता है, वो सारी भी चीजें जो है ये ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी देखती है। तो ये तो हमने सिर्फ दो कमेटी की बात करी।
अब इंडिया के अंदर अगर हम सारी एक लिस्ट निकालें डिफरेंट कमिटीज की, तो डिफरेंट कमिटीज दे आर परफॉर्मिंग देयर डिफरेंट फंक्शन। तो इस तरह से हम देखते हैं कि कमिटीज किस तरह से अपना काम करती है। ठीक है, कुल मिला के बात यह है कि ये जो कमिटीज है हम कह सकते हैं दीज आर द राइट हैंड ऑफ पार्लियामेंट। लास्ट में तो क्या होता है कि अगर हम ये देखें कि हमें लगेगा कि शायद ये कमिटीज सारे डिसीजन ले लेती है, जस्ट लगता ऐसा ही है, लेकिन अल्टीमेटली क्या किसको पास करना होता है, कोई भी बिल अगर आता है, कोई भी कमिटीज अपनी रिकमेंडेशन देती है उस बिल को, तो अल्टीमेटली पास किसमें होना पड़ता है, पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट जब तक किसी बिल को सैंक्शन नहीं करेगा वो लॉ नहीं बन सकता। बट होता क्या है, बिकॉज दीज कमिटीज मेंबर्स आर वेरी एक्सपीरियंस, क्योंकि उनको पर्टिकुलर टास्क दिया है, इन्वेस्टिगेशन का टास्क दिया है, एक्सपीरियंस है, पूरी कंट्री के रिलेटेड जो भी रिसोर्सेज है, पीपल है, सबकी कंडीशन का उनको जो है नॉलेज है, अकॉर्डिंग टू दैट कि वो अपनी रिकमेंडेशन देती हैं, और पार्लियामेंट मोस्टली उनकी रिकमेंडेशन को मान लेता है, उनकी रिकमेंडेशन को रिजेक्ट नहीं करता है। तो इस तरह से हमने देखा कि कमिटीज जो है वो किस तरह से रोल कर सकती है। अब आप अपने क्वेश्चन के आंसर में क्या करेंगे, कुछ डिफरेंट कमिटीज जो इंडिया की प्रेजेंट कमिटीज है उनके लिए थोड़ा सा आप उसको मेंशन कर दें, जिससे कि आपका आंसर जो है और ज्यादा एक्सप्रेसिव होगा। इलेबोरेशन इज वेरी नेसेसरी, व्हाटएवर द आंसर्स वी आर गिविंग एंड स्पेशली इन पॉइंट हेडिंग शुड बी देयर, वन पैराग्राफ हेडिंग शुड बी देयर, वन पैराग्राफ कंक्लूजन, इंट्रो एंड कंक्लूजन इज ऑल्सो वेरी नेसेसरी। सो दिस इज द वे ऑफ जस्ट गिविंग द आंसर्स ऑफ योर क्वेश्चन, किस तरह से हमें चीजें करनी है। अब जो हमारा लास्ट टॉपिक है आज का, दिस इज दैट हाउ डज द पार्लियामेंट रेगुलेट इटसेल्फ। क्यों ये बात है, व्हाई दिस क्वेश्चन इज हियर, कि हाउ द पार्लियामेंट रेगुलेट इटसेल्फ। रेगुलरिटी नहीं है क्या पार्लियामेंट की, क्या पार्लियामेंट ढंग से काम नहीं करती है, या अपना उसके सेशन जब होता है तो वो रेगुलर मेंबर्स नहीं आते हैं, ऐसी बात क्यों की गई। इसका रीजन ये है कि पार्लियामेंट को रेगुलेट करने का रीजन ये है कि हमने देखा समटाइम इसी की डिबेट डिस्कशन है। ओके, क्लास आई थिंक द टाइम इज गोइंग टू बी ओवर नाउ, दिस रिमेनिंग टॉपिक वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास, एंड टुडे आई विल डिस्कस मोस्ट ऑफ दिस चैप्टर्स, वी गो थ्रू द नोट्स, देन वी